अरे बोलता दृश्य पुनपुने हम प्रसारित या दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ग्रेटर गोरी तेरे बाखोगरी हफ्ता इधर मुख्य कार्यालय में नज़र आ रहे हैं ये मोहतर ये होते हैं दृश्य बर्तमान दिल्ली प्रापुनपुने हम प्रसारित अन्य अपलोड दिखवाए सो ये आ बिखेर बहाना हो है और दिल्ली मुख्यमंत्री ग्रेटर गोरी बर्तमान इधर कार्यालय में नज़र आ रहे हैं और प्रतिभा खजपोस्ट को यह आम आदमी पार्टी हमारा खोकले स्लोगान दिए से आम आदमी पार्टी समर्थक कि स्लोगान मजते सको प्रतिबदकारी मजेरे लिया हल दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ग्रेप्तार कर बर्तमान दिल्ली स्थित सही बसगृह अरविंद केजरीवाल ऊल् लिया और बर्तमान ला इडर मुख्य कार्यालय एनफोर्समेंट डायरेक्टरेटर मुख्य कार्यालय लिया पुलपति सम्प्रचार दृश्य आम अपने देखाई अरविंद केजरीवाल ग्रेप्तार कर पाशन बहु समय धरी जेरा चला बसगृहते ইডির কেবাখনো গাড়িরে ইডির বিষয়াসকল আহি তাত ধারাবাহিকভাবে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক জেরা চলাই আছিল আর ড্রোনের জড়িয়ে পরীক্ষা নিরীক্ষা করে আছিল সমগ্র অঞ্চলট প্রতিবাদকারী কিমান সমবেত হয়েছে সকলো আইন শৃঙ্খলার ভিতর আছে নাই সকলো নিয়ন্ত্রণত আছে নাই সেই ছবিবর ড্রোনের সহায়ত গ্রহণ করা হয়েছিল আর প্রতিটি দৃশ্যপটের উপর তীক্ষ্ণ দৃষ্টি রাখিছিল আরক্ষী নিরাপত্তারক্ষীয়ে আর অবশেষত একটা নির্দিষ্ট সময়ত 11:00 দুই মিনিটর লগে এই বাহন সমূহর সহায়ত অরবিন্দ কেজরিওয়ালক লোয়া হয়েছে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক এই বাহন সমূহর সহায়তে লোয়া হয়েছে কেবাখনো বাহন আর বিশেষ পরিবেষ্টিত হয়ে থাকা আরক্ষী নিরাপত্তা দিল্লি পুলিশের একটা বৃহৎ দল ইয়ার দৃশ্য দেখাইছো আমি অরবিন্দ কেজরিওয়ালক উলিয়াই লৈ যোৱাৰ মুহূৰ্তৰ দৃশ্য অরবিন্দ কেজরিওয়ালৰ এই বাসগৃহৰ পৰা উলিয়াই লৈ যোৱাৰ মুহূৰ্তৰ দৃশ্য দেখাইছো কেবাখনো বাহন This entire incident has happened, the turn of events that we have seen happening over the last two and a half hours has definitely been a surprise for a lot of people, in fact for the Aam Aadmi Party itself, because they were not expecting that the enforcement directorate would jump into action so very quickly and with such prominence that they would reach the residence of the chief minister, arrest him and then take him away. Remember, not only the chief minister has been arrested, but what sources have confirmed to us that at least 4 to 5 mobile phones along with 2 tablets belonging to the chief minister and his family has been also taken into custody by the enforcement directorate. So yes, definitely a big massive coercive action taken by the enforcement directorate against the Delhi chief minister. How will things eventually pan out tomorrow in front of the Rao Zamini court, that is something that remains to be seen. But one thing is for sure, that in all likelihood the Delhi chief minister would not be taken physically to the court, he would be presented virtually is what sources are indicating at this point in time. It depends on how the law and order situation remains tomorrow morning, because remember the Rao Zamini court is very very close to the Aam Aadmi Party headquarters, and taking the Delhi chief minister from that route to the Rao Zamini court is going to be a very very troublesome task, and that is the reason why the sources are saying that they will look as to what can be done tomorrow morning. But yes, in all likelihood he would be presented virtually in front of the court. ट्रैफिक क्यों रोका जाएगा, किसी और के लिए सैकड़ों पुलिसकर्मी क्यों लगाए जाएंगे, किसी और के लिए डीसीपी की गाड़ी आगे है, उसके बाद वैन है दिल्ली पुलिस की, उसके बाद स्कॉट है, उसके बाद जिप्सी है, ये पूरे रूट पर इस तरह से दिल्ली पुलिस की गाड़ियां थी और सैनिक बलों की गाड़ियां थी, तो जो पूरे हालात हैं एक तरह से सर्कमस्टेंशियल एविडेंस जिसको कहते हैं, परिस्थिति जन साक्ष्य जिनको कहते हैं, परिस्थितियां जो हैं वो इस तरफ इशारा करती हैं कि अरविंद केजरीवाल को अरेस्ट कर लिया गया होगा, होगा मैं इसलिए कह रहा हूं, और उनको ईडी दफ्तर ले जाया गया होगा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुकम्मल जानकारी या फिर तस्वीर नहीं है। हमारे साथ जावेद है, जावेद फ्रंट गेट पर है, जावेद क्या उधर कोई हलचल या उधर से कोई गाड़ियों का काफिला निकला या कोई सूचना आम आदमी पार्टी के सूत्रों से कि अरविंद केजरीवाल अरेस्ट कर लिए गए और उनको ईडी दफ्तर ले जाया गया है? নিউজ এইটিনের সাংবাদিকে প্রতিটি তথ্য আপডেট আমাক জানাই আছে, কিন্তু এয়া বৃহৎ নিরাপত্তারক্ষী আমি আপনার দেখাইছো, বারে বারে সেই দৃশ্যবর আমি আপনার দেখাই আছো, কারণ এই সমগ্র সেই সমগ্র পথছোৱাত কেবল আরক্ষী নিরাপত্তারক্ষী দল। আর একজন সাংবাদিক আছে আমার নিউজ এইটিনের, কিউকি উস ওয়াক্ত বহুত দের সে জো ওয়াহা পর গাড়িয়াঁ থি ওয়াহা পর মৌজুদ থি, লেকিন গাড়িয়ো কা কাফিলা হম জানতে হ্যায় কি দোনো তরফ অরবিন্দ কেজরিওয়াল কে আওয়াজ কি সড়ক কে দোনো তরফ গেট হ্যায়, जिस तरफ आप हैं वो पिछले दरवाजे का गेट है और उधर से ही निकाला गया है, तो ऐसे में अब ईडी ये हम कह सकते हैं कि उनको ईडी दफ्तर की तरफ ले जाया गया होगा, लेकिन जब हम ईडी के रास्ते में अब बढ़ रहे हैं तो जो कार्यकर्ता थे वो पिछले गेट की तरफ हमें भागते हुए नजर आए थे, जिससे ये बात पता चलती है कि कार्यकर्ताओं के बीच भी संदेश कहीं ना कहीं पहुंच गया है
कि अरविंद केजरीवाल को अब ईडी दफ्तर की तरफ ले गए हैं। उनको ये शायद बताया गया था अब हम ईडी के दफ्तर की तरफ रुख कर रहे हैं, क्योंकि ईडी इस रास्ते से नहीं लेके गई है जो ये रास्ता यहाँ सिविल लाइन से आईएसबीटी होते हुए इंडिया गेट की तरफ जाता है, जो पिछले दरवाजे से जो पिछले गेट की तरफ से लेके गए वो राजपुरा रोड होते हुए गए हैं। तो अगर वो गए होंगे तो राजपुरा रोड से आईएसबीटी की तरफ वो लाएंगे और फिर आगे की तरफ लेकर जाएंगे। वो इसकी वजह से क्योंकि इस पूरे पैच पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं का प्रोटेस्ट चल रहा था और विशेष कौशल अवलम्बन कर दिल्ली आरक्ष मूल गेटे अरविंद केजरीवालक निनी आन गेटे निया पिछफल गेटे निया सांबा सदरी कर कारण तक विशेष निरापत्ता बेस्टन सहाय सको काम कारण जिको अप्रीतिकर परिस्थिति सृष्टि पे समर्थक इतिम्य सब्यस्त करते जाते कप्रीतिकर परेशर सृष्टि नए और सुकलमे जाते इडिर कार्यालय ला जाए तारबाद यह कौशल अवलम्बन करपत्ारक्षर तरफ दिल्ली पुलिस जथेष सक्रियत यह कौशल अवलम्बन कर लगे भाष्य आम भाष्यब शुनाम ইডির এয়া কার্যালয়ের পৰা পোনপটীয়া সম্প্রচার আমি আগবাই আছো। ইডির অফিসর সন্মুখ বেরিকেড বৃহৎ সংখ্যক আরক্ষী নিরাপত্তারক্ষী তাতো নিয়োজিত হয়ে আছে আর বেরিকেড দিয়ে আছে তাত যাতে কোনো লোকে সেই বেরিকেড ফালি আগবাড়ি যাব নয়। বেরিকেড আর আমি সেই বেরিকেডর দৃশ্য দেখাইছো। বেরিকেড ইডির কার্যালয়ের সন্মুখ আমার সাংবাদিক আছে লাইভত শুনিব বিচারিছো ভাষ্য। The DCPs have been put on high alert. The New Delhi District DCP himself is here at ground zero and they are ensuring that the main road leading up to the Enforcement Directorate has been cleared. All vehicles including our own and media broadcast vans, other vans, they were asked to just move out to create the corridor. Aam Aadmi Party karyakartas to prevent them on both sides of the main road also barricades have been put out. So in the next 10 to 12 minutes we are told just before midnight they don't want you know things to reach a stage where halla gulla continues beyond midnight so in the next 12 minutes or so they are expecting Arvind Kejriwal and the cavalcade carrying him to reach here a repeat of when we saw Sanjay Singh being brought to the ED headquarters after his arrest. At that point Sanjay Singh had smiled and said ki arrest galat hai, let's see if Arvind Kejriwal also gets a chance to roll down the windows and say anything. His party has contended, he has contended that this is political vendetta, but ahead of the festival of Holi, Arvind Kejriwal being brought to the Enforcement Directorate headquarters, where K. Kavita is already in custody in the liquor policy scam. So two big politicians now will be in ED's custody. ED will produce Arvind Kejriwal in the Rouse Avenue court tomorrow and seek custody. Okay, now there's more movement. Looks like the cavalcade have started moving. Let's try and get you a sense of what is happening here. There are some vehicular movement here. Okay, not yet of the cavalcade carrying Arvind Kejriwal. But yes, patrolling vehicles of Delhi police. গতিবিধি আৰু গাড়ীৰ গতিবিধি আছে আমাৰ সাংবাদিকে জনাইছে আৰু আপৰ মন্ত্ৰী সৌৰভ ভৰদ্বাজৰ কিছু ভাষ্য আহি আছে আমি শুনাই লৈছো। সব কোর্ট কে অন্দৰ নাটক কিয়া জা ৰহা থা। মুখ্যমন্ত্ৰী জি কে ঘৰ কি পুৰী তালাশী ইস ছাপে মে লি গই। সিৰ্ফ 70,000 ৰূপে নকদ মিলে জো কি ইডি ৱাপিছ লটা কে চলি গই। মুখ্যমন্ত্ৰী জি কা মোবাইল লিয়া গয়া আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী জি কো গ্ৰেপ্তাৰ কৰকে ले गए हैं। पूरे छापे में कोई सबूत, कोई एविडेंस, कोई प्रॉपर्टी का कागज, कोई गैर कानूनी पैसा, कोई मनी ट्रेल नहीं मिली। बात बिल्कुल साफ है, अगर अपोजिशन के अंदर प्रधानमंत्री जी किसी से डरते हैं और उनको लगता है कि उनका कोई विकल्प है भारत में, तो वो अरविंद केजरीवाल है। और मैं दोबारा यही बात कहूंगा कि वो अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकते थे, उन्होंने किया, क्योंकि आज उनके पास सत्ता है, आज उनके पास सारी की सारी एजेंसियां हैं, उनको रोकने वाला कोई नहीं है, जो चाहे प्रधानमंत्री करें। अभी तक दो मुख्यमंत्रियों को गिरफ्तार किया है, हो सकता है औरों को भी कर लें, मगर अरविंद केजरीवाल की सोच, अरविंद केजरीवाल एक आइडिया है जो हर गली हर मोहल्ले में अब तैयार हो रहा है। हमारे वकील शाम को सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री में उन्होंने अपनी पिटीशन दायर की, इस अरेस्ट को चैलेंज किया कि ये गैर कानूनी है, गैर संवैधानिक है,
कोर्ट की रजिस्ट्री ने कहा कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को ये मैसेज दे दिया है, मगर कोई जवाब नहीं मिला तो हमारे वकील सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार साहब से मिलने गए हैं, उनसे बातचीत करेंगे। और हमारा सुप्रीम कोर्ट से करबद्ध निवेदन है, हाथ जोड़ के निवेदन है कि सुप्रीम कोर्ट रात को ही मुख्यमंत्री जी की जो याचिका हमने दायर की है उसको सुने और दिल्ली को, देश को और हमें न्याय दें। आगे सरकार कैसे चलेगी, क्योंकि अब इन्फेक्शन हो चुकी है जो आपकी याचिका है, क्योंकि गिरफ्तारी हो चुकी है। दो पिटीशन थे, ये गलत खबर चलाई जा रही है कि इन्फेक्चुअस हो गई है। नहीं, हमारी दो अलग अलग प्रेयर थी कि मुख्यमंत्री जी की गिरफ्तारी इमिनेंट है, होने वाली है, लिहाजा उसको रोका जाए, और यदि इस दौरान गिरफ्तारी हो जाती है तो उस गिरफ्तारी के ऊपर भी कोर्ट रोक लगाए, तो वो इन्फेक्चुअस नहीं है। दूसरी बात, सरकार, हम लोगों ने सारे विधायकों से सलाह की, सारे काउंसलर से सलाह की, दिल्ली के एक एक वार्ड के अंदर हमने सभा की, सबका कहना था कि अरविंद केजरीवाल जी का मैंडेट है, दिल्ली की जनता चाहती है अरविंद केजरीवाल सरकार चलाएं, तो अरविंद केजरीवाल ही सरकार चलाएंगे। जेल के अंदर से भी अरविंद केजरीवाल जी हमारे मुख्यमंत्री हैं, दिल्ली के नेता हैं। कानून मुमकिन है सर, कॉन्स्टिट्यूशन से अलाउ है सर? मीटिंग कैसे करेंगे आप, कैबिनेट कैसे करेंगे? कैबिनेट के प्रपोजल्स तो सर्कुलेशन से ही कई महीनों से चल रहे हैं। मुझे याद है सहारा परिवार के जो मालिक थे उनको बाकायदा कोर्ट ने कमरा दिया था, कंप्यूटर दिया था, सारे रिसोर्सेज दिए थे ताकि उनके ऊपर जो भी जिम्मेदारियां हैं वो जिम्मेदारियां वो पूरी करें, और ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। तो फैसले बहुत हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि केंद्र सरकार के पेट में दर्द है कि अरविंद केजरीवाल सरकार ना चला सकें, वो पेट का दर्द हम समझ सकते हैं। देखिए, जो भी हमारी लीगल टीम हमें बोलेगी उसके ऊपर फैसला लेंगे, बट हमें लगता है जितनी जानकारों से हमने सलाह की है कि इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं। कांग्रेस पार्टी के तमाम लोग यहाँ पे मौजूद रहे, आपको लगता है कि पूरी इंडिया ब्लॉक साथ मिलकर इस लड़ाई को लड़ेगा? देखिए, मैं अपनी पार्टी की तरफ से सभी विपक्षी दलों के नेताओं को हाथ जोड़ के धन्यवाद करूंगा, चाहे वो कांग्रेस के लीडर हो, दिल्ली प्रदेश के हों, ऑल इंडिया कांग्रेस के हों, चाहे अभी समाजवादी पार्टी से हों अखिलेश यादव जी, चाहे प्रियंका गांधी जी हों, चाहे राहुल गांधी जी हों, चाहे केसी वेणुगोपाल हों, सब तरीके के लोगों ने जो विपक्ष की आवाज़ हैं उन्होंने अरविंद केजरीवाल जी की इस गिरफ्तारी पे गुस्सा जताया है, और वो सब लोग ये कह रहे हैं कि केंद्र सरकार तानाशाही पे उतर आई है और अपने हार के डर से, आम चुनाव में केंद्र सरकार हार के डर से विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार कर रही है। सब अंदर है, चुनाव कैसे मैनेज करेंगे, कैसे मैनेज करेंगे? मैंने कल भी कहा था, हमारे नंबर दो के नेता, नंबर तीन के नेता, नंबर चार के नेता जेल में हैं, नंबर एक के नेता को जेल में डालने की तैयारी है। अब हमारे चार टॉप लीडर्स को जेल में डाला गया है, जिस पार्टी को अमित शाह जी कहते हैं सुपारी जितनी छोटी पार्टी है, उस सुपारी जैसी पार्टी से आज इतना खतरा है कि उसके चार शीर्ष नेता आज केंद्र सरकार ने जेल में डाले हुए हैं। इससे ये बात पूरे हिंदुस्तान को साफ होती है कि क्या इस वक्त देश के अंदर हो रहा है। और मैं एक और चेतावनी पूरे देश के लोगों को बताना चाहता हूँ, अभी अभी रशिया के अंदर पुतिन चुनाव से जीते हैं, 87% चुनाव पुतिन को मिला है, 87% वोट, और वो इसलिए मिला है क्योंकि जितना विपक्ष है पुतिन साहब ने सबको जेल में डाल दिया, और जो सबसे बड़े विपक्षी नेता थे उनकी जेल में मृत्यु हो गई। तो आने वाले समय में हिंदुस्तान में भी यही होने वाला है, सब विपक्ष को जब जेल में ही डाल देंगे तो प्रधानमंत्री जी खुद ही चुनाव लड़ेंगे, और फिर अभी तक तो 38% वोट आया है,
तो प्रधानमंत्री जी भी 90% वोट ले लेंगे। कल कैसे प्रोटेस्ट रजिस्टर करेंगे वो देखेंगे सोचेंगे। सौरभ भरद्वाज और सौरभ भरद्वाजर फैस अपना शुनिले प्रथम कैसे 70,000 टका मात्र उद्धार कर अरविंद केजरीवाल बसगृह मोबाइल फोन अवश्य इ डि ए लैसे दूटा टेबलेट लैसे एने किसु सामग्री जब्द टका मात्र 70,000 टका 70,000 टका उद्धार कर अरविंद केजरीवाल बसगृह और अरविंद केजरीवाल जेलर पर सरकार चलाबार कैसे सौरभ भरद्वाजे और भाष्य शुनाब विचार कोर्ट में भी ये बात साबित हो गई है। पूछना कुछ नहीं है, सवाल कोई नहीं है, सिर्फ अरविंद केजरीवाल को आम चुनाव से पहले गिरफ्तार करना है। और आप अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकते हैं, आपने कर लिया क्योंकि आज आपके पास सत्ता है, आपके पास ईडी है, आपके पास सीबीआई है। मगर अरविंद केजरीवाल की सोच को कैसे गिरफ्तार करेंगे, उनके आइडिया को कैसे गिरफ्तार करेंगे? आज केजरीवाल की सोच गली गली मोहल्ले मोहल्ले में पनप रही है और ये संदेश पूरे देश में साफ हो रहा है कि प्रधानमंत्री अरविंद केजरीवाल से इतना घबराते हैं, अपनी आम चुनावों के अंदर अपनी हार को देखते हुए आज उन्होंने अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया। ये खबर आ रही है कि कल सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर सकता है, तो क्या उसके बाद आपके पास ये ऑप्शन रहेगा कि अरविंद केजरीवाल फिर से बाहर आ पाए? क्योंकि देखिए हमारी कोशिश तो ये है कि हम रात को ही कोर्ट के अंदर उस पर भी चर्चा करेंगे जो पॉलिटिकल पंडित है कि क्या फायदा मिलेगा या नुकसान होगा ये देखना होगा। लेकिन अब अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें यहां से बढ़ेंगी क्योंकि जब एक बार ईडी गिरफ्तार ईडी की गिरफ्त में कोई पहुंचता है तो आसान नहीं होता। हम मनीष सिसोदिया के मामले में ये देख रहे हैं, संजय सिंह के मामले में ये देख रहे हैं और जो राहत अंतिम राहत के लिए भी पहुंचे थे आज वो भी नहीं मिल पाई थी तो आशंका ये बनी हुई थी कि कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं और आज ऐसा हुआ भी। अब ईडी के रास्ते में हम लगातार पहुंच रहे हैं, आईटीओ के करीब हम पहुंचने वाले हैं, यहाँ से थोड़ी देर बाद। यही तो बात है ना, जितने भी नेताओं पर, जितने भी पूर्व में रहे मुख्यमंत्रियों पर या अभी मौजूदा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हो, तमाम बड़े लीडर्स रहे हो, उन सब पर जो कार्रवाई हुई है उनकी तरफ से, उनकी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि ये राजनीतिक प्रतिशोध के तहत हुआ है। लेकिन ईडी की तरफ से बार बार ये कहा जा रहा है कि हमारे पास पुख्ता सबूत है और जो लोग हमारे साथ सहयोग नहीं कर रहे हैं उनकी गिरफ्तारी कानून जो है वो परमिट करता है और इसीलिए हम गिरफ्तारी कर रहे हैं। और ये देखा भी गया है कि जब जब कोर्ट में इसके राहत के लिए गए हैं तो वहां से कहीं ना कहीं धक्का ही मिला है। हमारे साथ मानव भी मौजूद है जो ईडी दफ्तर के बाहर है, उनका रुख कर लेते हैं। मानव, क्या वहां पर काफिला पहुंचा या फिर पहुंचने वाला है, क्या आपको इस वक्त डिटेल या जानकारी मिल रही है? उसके अलावा ना कोई प्रॉपर्टी का पेपर, ना कोई गैर कानूनी दस्तावेज, ना कोई मनी ट्रेल, कोई भी सबूत मुख्यमंत्री जी के यहाँ छापे में नहीं मिला। क्योंकि मकसद छापा मारने का सिर्फ इतना था कि मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करना है। सबूत इनके पास जब 1.5 साल में नहीं आए तो अब क्या आएंगे, सबूत इनके पास नहीं है। कल विधानसभा के एक सेशन बुलाया गया स्वास्थ्य के मुद्दे पे, क्या सेशन चलेगा? देखिए ये तो स्पीकर साहब जो हैं इसका फैसला लेंगे, तो अध्यक्ष जी के ऊपर ये फैसला है। ভাষ্যবোৰ আমি শুনাই আছো, সৌৰভ ভৰদ্বাজৰ ভাষ্য আপোনালোকে শুনিলে আৰু তেওঁ বক্তব্য আগবঢ়াইছে যে ইতিমধ্যে তেওঁলোকে চি জি আই অৰ্থাৎ চিফ জাষ্টিছ অফ ইণ্ডিয়ালৈ আহ্বান জনাইছে বা অনুৰোধ জনাইছে যাতে এই সমগ্ৰ বিষয়টোৰ ক্ষেত্ৰত এটা সমুচিত ৰায় প্ৰদান কৰে। আৰু বহুখিনি ভাষ্য আহি আছে, আমি শুনাম আমাৰ সাংবাদিকসকলে অহৰহ ইডিৰ গাড়ীৰ লগে লগে গৈ আছে। ইডিৰ গাড়ী যিহেতু বৰ্তমান অৰবিন্দ কেজৰিৱালক লৈ যোৱা হৈছে, এয়া ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ বাহিৰৰ দৃশ্য দেখুৱাইছোঁ আমি। বেৰিকেড আৰু নিৰাপত্তাৰক্ষী গিজ গিজে আছে সেই অঞ্চলত, ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ বাহিৰৰ, ইডিৰ মুখ্য কাৰ্যালয় য'ত বৰ্তমান অৰবিন্দ কেজৰিৱালক লৈ যোৱা হৈছে, য'ত বৰ্তমান অৰবিন্দ কেজৰিৱালক লৈ যোৱা গাড়ীখন বা নিৰ্দিষ্ট সেই গাড়ী কেইখন গৈ আছে, সেই ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ সন্মুখ ভাগৰ দৃশ্য আমি আপোনালোকক দেখুৱাইছো। আমাৰ সাংবাদিক আছে তাত, चाहे वो उनकी बेटी मीसा भारती रही हो, तमाम जितनी बड़ी दिल्ली में पूछताछ हुई है ईडी या पीएमएलए के मामलों में, यहाँ पर एक से एक बड़े राजनेताओं और क्रिमिनल को यहाँ पर लाया गया है। और आज अरविंद केजरीवाल जो कि दिल्ली के सरकार के मुखिया हैं वो यहाँ पर पेश किए जा रहे हैं। हालांकि आम आदमी पार्टी या खुद अरविंद केजरीवाल लगातार ये कहते रहे हैं कि मुझे किस तौर पर इस मामले में बुलाया जा रहा है, मुझे क्यों समन भेजे जा रहे हैं, इसके बारे में ईडी मुझे बताए। हालांकि कई बार उन्होंने पत्र भी लिखे कि एक क्या मैं एक गवाह के तौर पर ईडी मुझे पेश होने को कह रही है या मैं सरकार का मुखिया हूं इसलिए मुझे पेश होने को कह रही है। क्योंकि अरविंद केजरीवाल देश के माफ कीजिएगा दिल्ली के मुख्यमंत्री जरूर थे लेकिन उनके पास आपको रोक रही हूं मानव, रवि का रोक कर रही हूं।
वो है इस समय पहुंचे हैं, देखिए केजरीवाल के घर पे पहुंचे हैं। गोपाल जी, गोपाल जी, गोपाल राय जी, मुख्यमंत्री को ईडी लेके गई है, अब आप लोगों के पास में क्या ऑप्शन बचता है? अभी हम उनके परिवार से मिलने जा रहे हैं और मिल करके फिर आगे रणनीति तय करेंगे। क्या सड़कों पर जारी रहेगा प्रदर्शन? पूरा देश इस लोकतंत्र की हत्या का मुकाबला करेगा, हाँ। तानाशाही का मुकाबला करेगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी के तीन बड़े नेता, दो तो पहले से जेल में, अब अरविंद केजरीवाल की भी गिरफ्तारी हो चुकी है। नहीं, इन सब देखो, ये दो देश में आपातकाल घोषित हो चुका है, हाँ। बात ये अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी नहीं है, हाँ। ये दिल्ली के 2 करोड़ लोगों की गिरफ्तारी हुई है, हाँ। देश के अंदर ये तानाशाही को स्थापित करने की घोषणा हुई है, हाँ। इस तानाशाही का मुकाबला करेगा पूरा देश। गोपाल जी, एक सवाल ये था कि 9 सम्मन गया था लेकिन केजरीवाल वहां पर पेश नहीं हुए थे। कोर्ट ने तो तारीख दी है 22 तारीख, हाँ, की कोर्ट का इंतजार करने की जगह आनंद फानन में जो है पुलिस पूरी ईडी भेज करके और इस तरह से चुने हुए मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करना, ये इस बात को दिखा रहा है कि प्रधानमंत्री कितने डरे हुए हैं। भाई 22 तारीख का कोर्ट ने डेट दिया था, इंतजार करने में क्या प्रॉब्लम थी? यहाँ पर कांग्रेस के नेता भी सपोर्ट में आए थे सर। देखिए, पूरा देश खड़ा होगा, ये लंबी आजादी की लड़ाई के बाद ये देश आजाद हुआ और लोकतंत्र हासिल किया। अगर कोई हुकूमत ये सोचती है कि सत्ता के अहंकार में हम कुचल देंगे, सारे संविधान लोकतंत्र की धज्जियां उड़ा देंगे, पूरा देश खड़ा होगा। देखिए, आम आदमी पार्टी के सीनियर नेता हैं गोपाल राय और यहां पर पहुंचे हैं अरविंद केजरीवाल के घर पर, और इस समय अभी भी देखिए नारेबाजी तो चल रही है, रैपिड एक्शन फोर्स आपको दिखा रहे हैं, ईडी हेडक्वार्टर से आप लाइव तस्वीर देख रहे हैं। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को यहाँ पर लाया गया है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि मीडिया का जमावड़ा था इसलिए कई रास्तों का इस्तेमाल यहाँ पर ईडी कर रही है, क्योंकि मीडिया के कैमरों से बचाने की पूरी कोशिश यहाँ पर पुलिस अधिकारियों की है। तो 3 से 4 गाड़ियां सीएम आवास से यहाँ पर जरूर पहुंची है, लेकिन अरविंद केजरीवाल को दूसरे रास्ते से भी यहाँ पर लाया जा सकता है। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, भारी हलचल यहाँ पर देख रहे हैं, भारी सुरक्षा व्यवस्था, मीडिया का जमावड़ा, और उस बीच दिल्ली पुलिस की पूरी कोशिश ये है कि किसी भी तरीके से जल्द अरविंद केजरीवाल को ईडी दफ्तर के भीतर ले जाया जाए। हलचल हुई थी, 3 से 4 गाड़ियां यहां पर ईडी दफ्तर की पहुंची है, जो सीएम आवास, 6 फ्लैगशिप मार्ग सिविल लाइन जो कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का सरकारी आवास है, वहां से ये गाड़ियां यहां पर पहुंची है। यानी इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी भी वक्त अरविंद केजरीवाल को यहां पर लाया जा सकता है, लेकिन ईडी हेडक्वार्टर का जो मेन रास्ता, मेन जो गेट है, वो ठीक यहां से सामने आप तस्वीरों में देख पाएंगे हमारे दर्शक, और यहीं पर अरविंद केजरीवाल को लाना है। 3 से 4 गाड़ियां अरविंद केजरीवाल के आवास से, जो जिनमें ईडी के अधिकारी वहां पर छानबीन के लिए गए थे और सर्च ऑपरेशन के लिए गए थे और गिरफ्तारी के बाद, वो गाड़ियां यहां पर पहुंची है, और इनमें से किसी भी गाड़ी में अरविंद केजरीवाल हो सकते हैं, क्योंकि ये सभी गाड़ियां इस वक्त अभी मुख्यमंत्री आवास से यहाँ पर आ रही है। तमाम ईडी के बड़े अधिकारी आप देखिए यहाँ पर हैं, जो इस वक्त अंदर जाते हुए ईडी के बड़े अधिकारी हैं। ये अधिकारी सीएम आवास पर लगातार मौजूद थे, वो अब यहाँ पर पहुंचे हैं, अरविंद केजरीवाल यहाँ पर पहुंचे हैं। ऐसा अंदेशा भी जताया जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल को ईडी दफ्तर के दूसरे किसी रास्ते से अंदर पहुंचाया गया। ये तस्वीर दिखाइएगा कि अरविंद केजरीवाल को यहाँ पर लाया गया है, और देखिए काफिला अलग अलग रास्तों से यहाँ पर आया, और हम तस्वीर दिखा रहे हैं, नित्य तस्वीर दिखाते रहेगा। अरविंद केजरीवाल को यहाँ पर बकायदा लाते हुए ईडी की टीम, तमाम पुलिस के अधिकारी, तो वो गाड़ियां यहाँ पर जरूर सीएम आवास से पहुंची है, लेकिन अरविंद केजरीवाल कहाँ है? क्या उनको आरएमएल ले जाया गया? क्या उन्हें किसी और रास्ते से लाया जा रहा है? ये बात पुख्ता अभी नहीं हो पाई है, और ये हम तस्वीरें दिखाने की अपने दर्शकों को कोशिश कर रहे हैं कि जो गाड़ियां सीएम आवास पहुंची थी वो ईडी दफ्तर अब लाई गई हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल, क्या उन्हें आरएमएल ले जाया गया? क्या उन्हें किसी और रास्ते से ईडी दफ्तर में प्रवेश तो नहीं कराया गया? क्योंकि ईडी दफ्तर का जो मुख्य दरवाजा है वो ये ठीक सामने है, नितिन जरा तस्वीरें दिखाइए, ये ठीक सामने दरवाजा है, ये दरवाजा खुलेगा तभी कोई अंदर जाएगा, लेकिन दरवाजा खुला नहीं, ईडी दफ्तर की वो गाड़ियां जरूर पहुंची है जो सिविल लाइंस मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास पर पहुंची थी, लेकिन अभी यहाँ पर अरविंद केजरीवाल जिस गाड़ी में है वो गाड़ी हमें तो नहीं दिखाई गई, अगर उन्हें ईडी दफ्तर लाया गया है। ये भी अंदेशा जताया जा रहा है कि उनको आरएमएल ले जाया गया हो, लेकिन इस बात की अभी पुष्टि नहीं है। हालांकि पुलिस अधिकारी ये कह रहे हैं कि यहीं पर जो हमारे सोर्सेस हैं वो यही कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को यहीं पर लाया जाएगा, लेकिन अभी तक तकरीबन 7 से 8 ईडी अधिकारियों की गाड़ियां, दिल्ली पुलिस की गाड़ियां यहाँ पर पहुंची हैं। 12 के करीब जो ईडी के अधिकारी थे वो अरविंद केजरीवाल के आवास पर मौजूद थे,
लेकिन अब उनकी गाड़ियां यहां पर पहुंच चुकी है, ईडी के बड़े अधिकारियों की गाड़ियां यहां पर पहुंच चुकी है, लेकिन अरविंद केजरीवाल की गाड़ी अभी यहां पर नहीं पहुंची है। जो अब बड़े बड़े अधिकारी दिल्ली पुलिस के थे वो लगातार यहां पर सुरक्षा व्यवस्था संभाल रहे थे, लेकिन अब ऐसे में हम ये जानकर मैं जानती हूँ कि वो जो गाड़ियां हैं जो आप देख पा रहे हैं उसमें आपको अरविंद केजरीवाल नहीं दिखे हैं, लेकिन हमारे कुछ और भी कैमराज वहां पर मौजूद हैं। इनफैक्ट कुछ अलग अलग एजेंसियों के कैमराज भी वहां पर मौजूद हैं और उन कैमरों में अरविंद केजरीवाल की गाड़ी कैप्चर हुई है। इसका मतलब मानव यह है कि अरविंद केजरीवाल को एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के दफ्तर ले जाया जा चुका है, वो वहां ईडी के दफ्तर पहुंच चुके हैं। उन्हीं गाड़ियों में से एक में मौजूद थे अरविंद केजरीवाल मानव, क्योंकि वो तस्वीरें हम दर्शकों को दिखा रहे हैं जिन गाड़ियों का काफिला आपने सिविल लाइन से निकलते हुए देखा था या जो हमने दिखाया था वही काफिला बकायदा वहां पर पहुंचा है और उसी काफिले में अरविंद केजरीवाल। मैं सांबादिक जिखिन तथ्य दिखे तथ्य आधार आम पुनपटक कब पारे कौशल सल एनफोर्समेंट डायरेक्टरेटे अरविंद केजरीवालक लै गई ईडिर मुख्य कार्यालय माने मूल पथे नि मूल गेटर सम्मुख जो मीडियार अधिक संख्यक भीड़ आ जो आरक्षी निरापत्रारक्षी गिजा गिज गिजा आसिल सेই পথেদি নিনি অন্য এটা পথেদি নিছে কিন্তু সেই পথটো আমাৰ সাংবাদিক আৰু আমাৰ কেমেৰা পার্সন আছে আৰু সেই আমাৰ কেমেৰাতে এই দৃশ্যবন্দী হৈছে যি দৃশ্য আমি ধাৰাবাহিকভাৱে আপোনালোকক দেখুৱালো অন্য এটা পথেদি এই দৃশ্য চাওক এইটো দৃশ্য আমি দেখুৱাইছো অন্য এটা পথেদি অরবিন কেজুৱালক লৈ যোৱা হল ইডিৰ মুখ্য কাৰ্যালয়লৈ মানে ইতিমধ্যে ইডিৰ কাৰ্যালয়ত প্ৰৱেশ কৰিল গৈ অরবিন কেজুৱালৰ গাড়ীখন আৰু ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ ভিতৰত লৈ যোৱা হৈছে অরবিন কেজুৱালক যি সময়ত এইখন হৈছে মূল গেট এয়া হৈছে ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ মূল গেট কিন্তু ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ মূল গেটেদি নিনি অন্য এটা বিকল্প পথেৰে ইডিৰ কাৰ্যালয়ৰ ভিতৰলৈ লৈ যোৱা হৈছে অরবিন কেজুৱালক যথেষ্ট কৌশল অৱলম্বন কৰিব লগা হৈছে সকলো দিশ চালি জাৰি চাব লগা হৈছে আৰু সেয়েহে হয়তো এনেধৰণে কৌশল সলাই কিছু পৰিমাণে পথ নিৰ্দেশনা সলাই বা অন্য পথেদি নি হ'লেও অরবিন কেজুৱালক কিন্তু ইডিৰ মুখ্য কাৰ্যালয়ৰ ভিতৰত প্ৰৱেশ কৰোৱাই দিয়া হৈছে আৰু আমি সেই দৃশ্য পুনৰ দেখুৱাইছোঁ এই নিৰ্দিষ্ট গাড়ীখন ইনোভা এই নির্দিষ্ট গাড়িখনতেই অরবিন্দ কেজরিওয়াল এয়া খিড়িকির কাষতে বহি আছে আর এনেধরনের বহি থাকার অবস্থাতে অবশ্যই কোনো প্রতিক্রিয়া নাই ক্যামেরা আছে আমার সাংবাদিকর ক্যামেরা আমার নিউজ এইটিনের ক্যামেরা আছে কিন্তু প্রতিক্রিয়া নাই মুখত হাহি নাই অরবিন্দ কেজরিওয়ালর মুখত হাহি নাই স্বাভাবিকতে নিরাশ এখন ছবি হতাশ এখন ছবি আর এনেধরনের ইডিএ গ্রেপ্তার করার বিষয়টি স্বাভাবিকতে নিজেও সহজভাবে লোক পড়া নাই হয়তো আশা করে আছে যে ন্যায়ালয়ের কিছু পরিমাণে সকাহ পাব কিন্তু বাস্তবত সেইখানে সকাহ নাপালে আর হতাশ মনে উদাস মনে অরবিন্দ কেজরিওয়াল এয়া ইডির গাড়িত গৈছে আর ইতিমধ্যে ইডির কার্যালয়ের ভিতর অরবিন্দ কেজরিওয়ালক লৈ যোৱা হৈছে আমার ক্যামেরাত এক্সক্লুসিভলি এই দৃশ্যবোৰ বন্দী হৈছে সেই দৃশ্য আমি আপনার দেখুৱাইছো যি অরবিন্দ কেজরিওয়ালক বাসগৃহত বহু সময় ধরে জেরা চলোৱা হল কেতিয়া ওলাব কেতিয়া ওলাব বলে ভাবি থাকোতে পিস দুয়ারেদি অরবিন্দ কেজরিওয়ালক তারপর উলিয়াই অনা হল আর এতিয়া আকৌ অন্য এক পথেদি ইডির কার্যালয়ের ভিতর লৈ যোৱা হৈছে মানে চারিওফালৰ পৰা কৌশল অবলম্বন কৰিবলগা হৈছে ইডির বিষয়াসকলে কারণ যিকোনো অপ্রীতিকর পরিস্থিতির সৃষ্টি হব পাৰে অরবিন্দ কেজরিওয়ালৰ সমর্থকে আম আদমি পার্টির সমর্থকে যিকোনো পরিস্থিতির সৃষ্টি কৰিব পাৰে আর সেই সকলো পরিস্থিতির গতে মোকাবিলা কৰিবৰ বাবে এইখিনি কৌশল অবলম্বন কৰা হৈছে আর বিকল্প পথেৰে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক যেনেধৰণে ঘৰৰ পৰা উলিয়াই অনা হল ঠিক তেনেধৰণে বিকল্প পথেৰে ইডির কার্যালয়ের ভিতৰলৈ লৈ যোৱা হৈছে এয়া দেখুৱাইছোঁ আমি এয়া বৃহৎ সংখ্যক গাড়ীৰে কেইবাখনো এস্কৰ্ট বাহনেৰে বৃহৎ সংখ্যক নিৰাপত্তাৰক্ষীৰে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক তেওঁৰ বাসগৃহৰ পৰা উলিয়াই অনা হৈছিল আৰু এতিয়া বিকল্প পথেৰে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক তেওঁৰ ইডি কাৰ্যালয়ত এনফোর্সমেন্ট ডাইরেক্টরেটর কার্যালয়ত লৈ যোৱা হৈছে আৰু তাতে হয়তো কিছুদিন ৰাখিব কাইলৈ অৱশ্যে তেওঁ কোর্টত হাজির কৰা হ'ব পাৰে এই সকলো তথ্য অৱশ্যে পৰৱৰ্তী সময়ত আহিব কিন্তু এই মুহূৰ্তৰ খবৰ যে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক লৈ ইডির দল ইতিমধ্যে ইডির মুখ্য কার্যালয়ত গৈ উপস্থিত হৈছে আৰু তাতে আজি ৰখা হ'ব অরবিন্দ কেজরিওয়ালক আমাৰ সাংবাদিকসকলে অহৰহ তথ্যবোৰ দি আছে পুনৰবাৰ আমি তেওঁলোকৰ পৰা তথ্যবোৰ আহৰণ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম ইণ্ডিয়া এগেইনষ্ট কৰাপশ্যন আৰু ইণ্ডিয়া এগেইনষ্ট কৰাপশ্যনৰ সহায়ত তেওঁলোকে প্ৰথমবাৰ দেশবাসীৰ সন্মুখত আহিছিল অৱশ্যে আন্না হাজাৰেৰ সহায় লৈছিল তেতিয়া আন্না হাজাৰেৰ সৈতে একেলগে দুৰ্নীতিৰ বিৰুদ্ধে মাত মাতিছিল আৰু সেই সময়ৰ কথা আৰু এতিয়াৰ সময়ৰ কথা আকাশ পাতাল পাৰ্থক্য কাৰণ এতিয়া খুদ অরবিন্দ কেজরিওয়ালে সুৰা কেলেংকাৰীত সাঙুৰহাই পৰিছে সুৰা কেলেংকাৰী উৎকোচ লোৱাৰ এই সমগ্ৰ ঘটনাক্ৰমত অরবিন্দ কেজরিওয়াল অভিযুক্ত হৈ পৰিছে আৰু সি হৈছে সবাতোকৈ এটা ডাঙৰ খবৰ সমগ্ৰ দেশৰ বাবে
কারণ ইডিয়ে বারে বারে কৈছে যে মুখ্যমন্ত্রী গ্রেপ্তার করা হয়েছে আর আম আদমি পার্টি বা কংগ্রেসে অভিযোগ উত্থাপন করেছে যে রাজনীতির রহনসানি এটা রাজনীতির গেম হিসাবে মুখ্যমন্ত্রী কেজনক গ্রেপ্তার করা হয়েছে অরবিন্দ কেজরিওয়ালের পূর্বে হেমন্ত সোরেনকো গ্রেপ্তার করা হয়েছিল কিন্তু এটা ইডির তরফের পর কৈছে যে তেওঁলোকৰ ওচৰত যিখিনি তথ্য প্রমাণ লাগে সকলো তথ্য প্রমাণ আছে বাবেই গ্রেপ্তার করেছে তেওঁলোকে কেবল বতাহতে কারবা গ্রেপ্তার করে অনা নয় তেওঁলোকৰ ওচৰত তথ্য প্রমাণ আছে আর সেই তথ্য প্রমাণের ভিত্তিতে গ্রেপ্তার করা হয়েছে বলে এনফোর্সমেন্ট ডাইরেক্টরেটে স্পষ্ট করে দিছে এয়া এফালে আমি মুখ্যমন্ত্রীর বাসভবনের দৃশ্যও দেখাই আছো তাত পরিয়ালৰ লোকসকলক সাক্ষাৎ করবলে বিভিন্নজন আহিছে এতিয়া অবশ্যই তাত সেই আগৰ দৰে দৌড়াদৌড়ির পরিবেশ নাই কারণ অরবিন্দ কেজরিওয়ালক ইতিমধ্যে লৈ যোৱা হৈছে তারপরা উলিয়াই কিন্তু অরবিন্দ কেজরিওয়ালের পরিয়ালের লোকসল তাদের এটাও আছে সন্তান আছে পত্নী আছে আর হয়তো সাক্ষাৎ করবলে বিভিন্নজন আহিছে স্বাভাবিকতেই রাজনৈতিক নেতাসকল আহিব বা আন আন লোকসল আহিব পরিয়াল পরিজন আহিব কিন্তু ইতিমধ্যে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক ইডির মুখ্য কার্যালয়ত লৈ যোৱা হৈছে তাত প্রবেশ করেছে অরবিন্দ কেজরিওয়ালক লৈ যোৱা গাড়িখন আর হয়তো তাতে আজি নিশাটো রখা হব পরবর্তী সময় কোর্টত হাজির করার ক্ষেত্রে কি কি ব্যবস্থা লয় সেয়াও হব লক্ষণীয় আর কেতিয়া কিমান দিনলৈকে ইডিয়ে নিজের জিম্মাত রাখে কেতিয়া তেওঁক জেললৈ প্রেরণ করা হয় সেই সকলো কথা লক্ষণীয় হব অবশ্যই অভিযুক্ত হয়ে আছে অভিযোগবোৰ তথ্য প্রমাণ সহকারে আদালতত দাখিল করব লাগিব তথ্য প্রমাণ সহকারে সকলো উপস্থাপন করব লাগিব এনফোর্সমেন্ট ডাইরেক্টরেটে তারপর পুনপটিয়াকৈ এই সমগ্র কেলেঙ্কারিত হয়তো দোষী সাব্যস্ত হব অরবিন্দ কেজরিওয়াল যি কি নহোক অভিযুক্ত হয়েছে আর সেই অভিযুক্ত হওয়াটো সমগ্র দেশের বাবে ডাঙর খবর আকো এজন মুখ্যমন্ত্রী গ্রেপ্তার করা হয়েছে সেইটো সবাতোকৈ ডাঙর খবর দিল্লির